नमस्कार दोस्तों, डायरेक्शन स्टडी पॉइंट में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज से हम आरआरबी एनटीपीसी के प्रीवियस ईयर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको रोज़ देना शुरू करेंगे, क्योंकि आरआरबी एनटीपीसी में 40 क्वेश्चन जीएस से आने वाले हैं। तो आपको जीएस पे फोकस करना होगा, तभी आपका मेरिट लिस्ट में अच्छा आप स्कोर कर पाएंगे। तो दोस्तों, आज हम मार्च में 3 मार्च के फर्स्ट शिफ्ट का पेपर डिस्कस करेंगे, जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, पृथ्वी पर सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है। दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है कि पृथ्वी पर सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है। तो इसका आंसर आपको ज़रूर पता होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा माउंट एवरेस्ट। जी हाँ, माउंट एवरेस्ट पृथ्वी पर सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। यह किसकी श्रृंखला, यह हिमालय पर्वत की श्रृंखला में है। और यह कहाँ पर है? यह नेपाल में है। यदि इसकी ऊंचाई की बात की जाए तो यह 8,850 इसकी मीटर ऊंचाई है। दोस्तों, एक क्वेश्चन और बन सकता है कि नेपाल में हिमालय को किस नाम से जाना जाता है। तो नेपाल में हिमालय को सागर माथा के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन में दोस्तों दिया है कंचनजंगा। यदि बात की जाए कंचनजंगा की, तो यह भारत में सबसे ऊंची चोटी है, जो कि सिक्किम में है। यदि भारत में सबसे ऊंची चोटी की बात की जाए हिमालय की, तो हिमालय की भारत में सबसे ऊंची चोटी है कंचनजंगा, जो कि सिक्किम राज्य में है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा माउंट एवरेस्ट। आइए आगे बढ़ते हैं अपने दूसरे प्रश्न की तरफ। हमारा दूसरा प्रश्न है, भारत के किस राज्य में पोलो खेल का शुरुआत हुआ था। तो दोस्तों, भारत के मणिपुर में पोलो खेल का शुरुआत हुआ था, जिसे अंग्रेज़ों ने खेलना शुरू किया था। तो दोस्तों, मणिपुर की राजधानी आपको पता होनी चाहिए। मणिपुर की राजधानी है इम्फाल। ये नॉर्थ ईस्ट में आता है। आइए आगे बढ़ते हैं अपने तीसरे प्रश्न की तरफ। हमारा तीसरा प्रश्न है, लेंस की पावर को किस में मापा जाता है। लेंस की पावर यानी कि क्षमता को किस में मापा जाता है। तो दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, डायोप्टर। लेंस की पावर को डायोप्टर में मापा जाता है। और हम बाकी ऑप्शन को भी देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है ओम। तो दोस्तों, प्रतिरोध को ओम में मापा जाता है। कैंडला जो है वो ज्योति तीव्रता का मात्रक है। और यदि प्रकाश वर्ष की बात की जाए तो यह दूरी का मात्रक है, जिसे लाइट ईयर कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा डायोप्टर, ऑप्शन सी। दोस्तों, आज शाम को हम आपके लिए एक आगामी क्रिकेट खेल प्रतियोगिताओं के लिए वीडियो लाने वाले हैं, तो आप उसे देखना नहीं भूलिएगा। हमारा चौथा प्रश्न है, पृथ्वी दिवस किस दिन मनाया जाता है। तो दोस्तों, पृथ्वी दिवस मनाया जाता है 22 अप्रैल को। प्रत्येक वर्ष 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। अब हमें बाकी ऑप्शन के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। तो पहला ऑप्शन है 5 जून। तो 5 जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस। 7 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व स्वास्थ्य दिवस। और 14 सितंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय हिंदी भाषा दिवस। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिल गई। आइए बढ़ते हैं अपने पाँचवें प्रश्न की तरफ। दोस्तों, हमारा पाँचवा प्रश्न है, किस ग्रह को सुबह का तारा या शाम का तारा कहा जाता है। तो दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों शुक्र। शुक्र को सुबह का तारा या शाम का तारा कहा जाता है। इसे पृथ्वी की जुड़वा बहन और सर्वाधिक सुंदर ग्रह भी कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, शुक्र। आइए आगे बढ़ते हैं। किसका संबंध प्रथम स्वतंत्रता संग्राम से है। निम्नलिखित में से किसका संबंध प्रथम स्वतंत्रता संग्राम से नहीं है। तो दोस्तों, तात्या टोपे का संबंध प्रथम स्वतंत्रता संग्राम से है। बहादुर शाह जफर का भी है संबंध। और रानी लक्ष्मीबाई भी प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की थी। दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अशफाक उल्लाह खां। अशफाक उल्लाह खां का संबंध दूसरे स्वतंत्रता संग्राम से यानी कि 1857 के बाद ही थे। तो इनका संबंध प्रथम स्वतंत्रता संग्राम से नहीं है। आइए आगे बढ़ते हैं अपने सातवें प्रश्न की तरफ। कौन सा मूल तत्व है जो सभी यौगिकों में उपस्थित होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों कार्बन। कार्बन एक ऐसा यौगिक है जो सभी तत्वों में उपस्थित रहता है। यह एक अपनी श्रृंखला बनाता रहता है, इसलिए पृथ्वी पर जितने भी यौगिक हैं उनमें कार्बन अधिकांश मात्रा में उपस्थित होता है। आइए अपने आठवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हमारा आठवां प्रश्न है, सबसे लंबे समय तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन रहे थे। तो दोस्तों, सबसे लंबे समय तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के मुस्लिम अध्यक्ष रहे थे मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। दोस्तों, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद 1923 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति बने थे। और भारत की स्वतंत्रता के पश्चात ये भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री भी रहे थे। यदि बात की जाए कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे, तो कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी। तो इतना आपको याद रखना है। हमारा नौवां प्रश्न है,
वंदे मातरम पहली बार कांग्रेस के किस सत्र में गाया गया था? तो दोस्तों वंदे मातरम 1896 में पहली बार कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। ये आपको याद रखना है। 1896 में कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। अब आपको याद होना चाहिए कि वंदे मातरम लिखा किसने था? दोस्तों वंदे मातरम के रचयिता थे बंकिम चंद्र चटर्जी। और क्वेश्चन ये भी बनता है कि वंदे मातरम कहाँ से लिया गया है? तो वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ से लिया गया है। दोस्तों इतना आपको याद रखना है। हमारा अगला प्रश्न है, किस राज्य में चांदी प्रचुर मात्रा में पाई जाती है? दोस्तों हमारा 10वां प्रश्न है, किस राज्य में चांदी प्रचुर मात्रा में पाई जाती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, राजस्थान। दोस्तों आपको याद रखना है कि राजस्थान में चांदी के अलावा सीसा, जस्ता और थोरियम भी सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। आइए हम बाकी ऑप्शन को भी देख लेते हैं। दोस्तों मध्य प्रदेश पन्ना की खान यानी हीरे के खान के लिए प्रसिद्ध है। भारत में जो पन्ना खान है मध्य प्रदेश में, वो काफ़ी प्रसिद्ध है। और मध्य प्रदेश में तांबा और मैग्नीज का भी सर्वाधिक मात्रा में उत्पादन होता है। यदि बात की जाए कर्नाटक की, तो कर्नाटक सोने के लिए प्रसिद्ध है। जी हाँ, गोल्ड। यहाँ पर कोलार सोने की खानें हैं, जहाँ पे सोने की खानें हैं, वहाँ से सोना निकाला जाता है। यदि बात की जाए गुजरात की, तो गुजरात पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ का अंकलेश्वर एक जगह है जहाँ पर पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस का भंडार है। हमारा 11वां प्रश्न है, प्रत्येक वर्ष 5 जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है? दोस्तों ये सारे बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं और बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो प्रत्येक वर्ष 5 जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विश्व पर्यावरण दिवस। जी हाँ, 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। दोस्तों जीके पढ़ने का तरीका कि हमें बाकी ऑप्शन भी पता होना चाहिए। तो हमारा दूसरा ऑप्शन दिया था विश्व महासागर दिवस। तो दोस्तों 8 जून को विश्व महासागर दिवस मनाया जाता है। और यदि विश्व योग दिवस की बात की जाए तो ये 21 जून को मनाया जाता है। ये भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान पे संयुक्त राष्ट्र में शुरू हुआ था और विश्व योग दिवस प्रत्येक वर्ष 21 जून को मनाया जाता है। यदि बात की जाए अंतर्राष्ट्रीय जनसंख्या दिवस, तो ये 11 जुलाई को मनाया जाता है। दोस्तों तो इतना आपको याद रखना है। हमारा आज का अंतिम प्रश्न है, स्वर्ण मंदिर किस सरोवर के मध्य में स्थित है? दोस्तों स्वर्ण मंदिर कहाँ पर स्थित है? यह अमृतसर में स्थित है। और यह किस सरोवर के मध्य में स्थित है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अमृत सरोवर। दोस्तों स्वर्ण मंदिर को दरबार साहिब भी कहा जाता है। क्वेश्चन ये बनता है कि स्वर्ण मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो दोस्तों गुरु अर्जुन देव ने स्वर्ण मंदिर का निर्माण कराया था और यह अमृत सरोवर के मध्य में स्थित है। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं। आज से हम आपके लिए आरआरबी, एनटीपीसी और ग्रुप डी के काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रोज़ लाने वाले हैं, तो आप हमारा वीडियो देखना नहीं भूलिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आगे आने वाले सारे वीडियो आपको मिलते रहेंगे। दोस्तों वीडियो देखने